कभी भी हमें अपनी छींक को नहीं रोकना चाहिए, क्योंकि छींक रोकने से जान भी जा सकती है। और वो कैसे, आइए जानते हैं। क्योंकि छींक की स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटा की होती है। इतनी प्रेशर से आने वाली छींक को अगर हम रोकेंगे तो हमारे शरीर में वो प्रेशर अंदर ही रह जाता है, जिससे कि हमारे कान के पर्दे फट सकते हैं और ब्रेन में इन्फेक्शन हो सकता है, गले में छेद हो सकता है और आंखों की नसें तक फूल सकती हैं। अब आपके दिमाग में एक बात तो आ रही होगी कि छींक आती ही क्यों है। दरअसल जब हमारे नाक में गंदगी घुस जाती है या बैक्टीरिया घुस जाते हैं तो दिमाग को सिग्नल जाता है और दिमाग बॉडी में से इन बैक्टीरिया को छींक की मदद से निकालता है।